तो ये दो महीना बचा है चुनाव का और बीजेपी के पास एक्चुअली देखा जाएगा तो बीजेपी मेंटली ये सीट ऑलरेडी हार चुकी है उनके खुद किस मैं चुन के आऊ ना चुन के आऊ मुझे पार्टी टिकट दे ना टिकट दे लेकिन वर्सोवा में मैं सीएसआर फंड के थ्रू सौ करोड़ की आमदनी लाने का काम करूंगा बिल्कुल आपको जैसे पता है कि गोली यहाँ सबसे पुराने रहवासी है और जो मुंबई का जो भूगोल है उसमें आप देखिए बहुत सारी चीजें जो है वो बहुत हिस्टोरिक है चाहे फोर्ट्स हो चाहे आपने मंदिर की बात की मुंबा देवी मंदिर आप ऐसे वर्सोवा में भी ऐसे बहुत सारे धार्मिक स्थान है जो बहुत प्राचीन है आप उनको हेरिटेज का टाइटल तक हमारी लोक प्रतिनिधि नहीं दिला पाई तो इट्स अ शेम फॉर वर्सोवा वर्सोव्यातील ऐतिहासिक धार्मिक स्थळाकडे प्रशासनाने दुर्लक्ष केले वर्सोवा विधानसभा मतदारसंघातील काँग्रेसचे इच्छुक उमेदवार आणि राष्ट्रीय काँग्रेस कमिटीचे उपाध्यक्ष फरान आझमी हे सध्या त्यांच्या आक्रमक भूमिकेमुळे चर्चेत आले आहेत त्यांच्या माध्यमातून वर्सोबा विधानसभेत आरोग्य शिबिर शैक्षणिक उपक्रम तसंच खेळाडूंना प्रोत्साहन देण्यासाठी क्रिकेट सामन्यांचंही आयोजन केलं जात आहे त्यांच्या माध्यमातून लाईव्ह क्रिकेट सामन्यांचं आयोजन केलं होतं यामध्ये अठरा संघांनी सहभाग घेतला होता या प्रसंगी जागृतशी बोलताना त्यांनी अनेक वर्सोवा विधानसभेतील गंभीर समस्यांवर आपलं मत व्यक्त केलं आणि विद्यमान आमदार यांच्यावर चांगलाच निशाणा साधला सर, सर जगत माशेमध्ये पुन्हा आपलं स्वागत आहे जगद माशेच्या माध्यमात आपण आज भेटतोय आणि जेव्हा जेव्हा आपण चर्चा करतो त्यावेळेस फक्त चर्चा होते जागतमाशेच्या माध्यमात की वर्सोवा इथे स्थानिक जे गोळगरीब नागरिक आहेत सामान्य नागरिक आहेत यांना तुम्ही काय देणार त्याच्यामध्ये रोजगाराची चर्चा झाली आणि प्रथमच आता आपल्या माध्यमात पाहायला मिळते की यासाठी तुम्ही फक्त शिक्षा आणि आरोग्यच नाही तर खेळण्यासाठी सुद्धा त्यांच्या आरोग्याची म्हणजे एक प्रकारे खेळण्यासाठी असे खेळाडू तयार करण्याचं काम आपल्या माध्यमात सुरू आहे ती म्हणजे आता पहिली स्पर्धा या ठिकाणी पाहायला मिळते क्रिकेटची स्पर्धा तर अशा आणखी कोणकोणत्या जे स्पर्धा आहेत आपल्या माध्यमात येणाऱ्या काळामध्ये आयोजित केल्या जाणार आहेत आणि अशा पद्धतीचं फोकस तुमचं या खेळावरती सुद्धा असणार आहे कारण आज आपण पाहिलं की ऑलिम्पिक मध्ये छोट्या छोट्या देशांनी भरपूर मोठ्या प्रमाणामध्ये नव सुवर्ण पद्धत जिंकले आणि त्यामध्ये देशाचा नंबर शंभर मध्ये लागत नाही तर अशी अवस्था आहे आणि तुम्ही याकडे खेळाकडे लक्ष देत आहे काय सांगा बेसिक जो खेळ की फॅसिलिटी आहे वो लोगों को नहीं मिल रही है आपने ओलंपिक्स की अभी बात की भारत एक भी स्वर्ण पदक नहीं जीत पाया उसका कारण यह और उसमें से भी सिर्फ एक स्टेट है जो सबसे ज्यादा मेडल जीतता है वो हरियाणा क्योंकि लोगों को यहाँ फैसिलिटी ही नहीं मिल रही है आज आप बात करिए क्रिकेट है फुटबॉल है टेनिस है आपकी बॉक्सिंग है जैवलिन थ्रो है बहुत सारे ऐसे चीज है जिसमें हमारे बच्चे बहुत सक्षम अच्छा है लेकिन क्या हो रहा है कि उनको वो फैसिलिटीज नहीं मिल रही है फैसिलिटीज कैसे नहीं मिलती हैं आपने देखा हमारी जो रेस्लर थी उनका 100 ग्राम वेट ज्यादा होने की वजह से वो डिस्कवालीफाई हो गई क्यों क्योंकि क्यों, क्यों, उनके साथ एक अच्छा न्यूट्रिशनिस्ट नहीं था तो ये सारी बेसिक चीजें हैं जो हमारे बच्चों को चाहिए और आज वर्सोवा हो गया या कोई भी और असेंबली हो गई आज हमारी सत्तर से अस्सी परसेंट पॉपुलेशन यंग पॉपुलेशन है उसमें चाहे हमारे युवा लड़के हो या लड़कियां हो वो तो बहुत बहुत ज्यादा सक्षम है चीज परफॉर्म करके दिखाने लिए। लेकिन उनको उस उस तरह के उस तरह के फैसिलिटीज प्रोवाइड करने का काम हमारी सरकार नहीं कर रही है तो हम मैंने आपको मेरे पिछले इंटरव्यू में भी कहा था कि मैं सिर्फ सरकार पर डिपेंड होकर काम करने वाला इंसान नहीं हूं आपको पता है मैं औद्योगिक जगत से आता हूं तो मेरे बहुत सारे दोस्त हैं जो सीएसआर की बहुत सारी एक्टिविटीज करते हैं मैं चुन के आऊं ना चुन के आऊं मुझे पार्टी टिकट दे ना टिकट दे लेकिन वर्सोवा में मैं सी एस आर फंड के थ्रू सौ करोड़ की आमदनी लाने का काम करूंगा जो कि शिक्षा रोजगार और खेल इन तीन जगहों में हम इसको यूटिलाइज करेंगे जरी एक अल्पसंख्यक विभाग मधन काम कर विधानसभा प्रत्येक विभाग केंद्रित करता शिक्षण आरोग्य स्पोर्ट्स व्यतिरिक्त धार्मिक जो मुद्दा है वर्षा आपने धर्म का नाम लिया मैं शेर शेर से स्टार्ट करता हूँ मैं सभी धर्म को मानने वाला इंसान हूँ कि परिंदों की तरह खुदा को हम भी याद करते हैं परिंदों की तरह खुदा को हम भी याद करते हैं कभी मंदिर पे जा बैठे कभी मस्जिद पे जा बैठे तो धर्म जो है वो मुद्दा नहीं होना चाहिए आज हम सब हिंदुस्तानी हैं, हम सब भारतीय हैं हम सबकी रखों में भारत का खून बह रहा है तो चाहे मैं मंदिर जाऊं मस्जिद जाऊं गिरजाघर जाऊं या गुरुद्वारे जाऊं मेरे लिए सब एक है ठीक है और आप देख रहे होंगे आज चाहे वर्षों गांव में मंदिर का काम हो चाहे नारियल गुर्रमा का प्रोग्राम हो चाहे क्रिश्चियन चर्च का प्रोग्राम हो चाहे अन्नाभाव साठी का भी प्रोग्राम खत्म हुआ हर प्रोग्राम में हमने पार्टिसिपेट करने का काम किया है और मुझे वापस मैं रिपीट कर रहा हूं टिकट मिले ना मिले मुझे उससे कंसर्न नहीं है मेरा मेन मकसद एक है मैं राहुल गांधी का सिपाही हूँ इस सीट पे कांग्रेस दस साल से हार रही है इस सीट को कांग्रेस का परचम लहराने का काम इस बार हम करेंगे इसीलिए कांग्रेस के सारे योद्धा जो मेरे साथ कंपटीशन में भी है मैं उनको भी शुभकामनाएं देता हूं कि जो भी टिकट लेके आए इस सीट को कांग्रेस के लिए जिताना है हमें ये हमारा एक सिंगल लक्ष्य है वर्षों तो तो में देखा जाएगा तो जो धार्मिक स्थल है हिंदू के धार्मिक स्थल काफी प्राचीन है मतलब काफी उसका एक इतिहास है बिल्कुल आपको जैसे पता है कि गोली यहाँ के सबसे पुराने रहवासी है और जो मुंबई का जो भूगोल है उसमें आप देखिए बहुत सारी चीजें जो है वो बहुत हिस्टोरिक है चाहे फोर्ट्स हो चाहे आपने मंदिर की बात की मुंबा देवी मंदिर आप एक ऐसे वर्सोवा में भी ऐसे बहुत सारे धार्मिक स्थान है जो बहुत प्राचीन है आप उनको हेरिटेज का टाइटल तक हमारी लोक प्रतिनिधि नहीं दिला पाई तो इट्स अ शेम फॉर वर्सोवा अगर वो इतना नहीं कर सकती वर्सोवा के लिए तो उनको वर्सोवा लीड करने का कोई हक नहीं है आज आप अपने स्थानिक लोगों का आप मंदिर

श्रीकांत शिंडे से उनकी बहुत करीबी बताई जाती है आ, देखते हैं आगे क्या है जहां तक हमें नॉलेज है कि ये सीट बीजेपी ही लड़ेगी और बीजेपी के सामने ये सीट कांग्रेस ही लड़ेगी और कांग्रेस सीट को जीत के आएगी और बहुत भारी माध्यम से जीत के लेंगे देखिए दो महीना बचा है चुनाव का और बीजेपी के पास एक्चुअली देखा जाएगा तो बीजेपी मेंटली ये सीट ऑलरेडी हार चुकी है उनके खुद के सर्वे में आ चुका है कि ये सीट वो लोग हार रहे हैं तो कहीं ना कहीं अब इस सीट के हार का सहरा कोई और बांधना नहीं जाएगा तो वो भारती लवेकर को ही अपना कैंडिडेट बनाएंगे और भारती लवेकर ही ये सीट लड़ेंगी और इस सीट को हारेंगी बीजेपी के लिए जागृत महाराष्ट्र न्यूज वर्सोवा मुंबई महाराष्ट्र इंस्टाग्राम फेसबुक फॉलो करा तसेज बारमान लाइक शेयर करा ला विसरू नका